ए मास्टर हाँ तनी एक ठो कमीज सी दियो, हमार भैया सजग जाए रहा समझियाने हमें। जल्दी मौका हाँ बहु कमवा छोड़ के हम लबराई करते हैं, जल्दी सी दियो। नपवा ले लाओ तो सीधी था। तू नपवा लिखो, हम कपड़ा लेके आई थे। हाँ हाँ लिख ली सब है ना। ला यारिया खड़ा हो। अरे पहले ये सिनोक ले ली। अरे यार निहुर काहे गए हो यार? ओए खसिया हो बाऊ का बताई। यार खसिया बही नहीं सही वो यारी आओ। हाँ अरे यार तुम्हार खसिया तो हम तो परेशान हो ही गए। मास्टर तुम्हें कौन डॉक्टर बताओ। अरे यार काम करो ना बैठो यार ना जल्दी बैठो मापो यार। जल्दी मापो मापो हाँ चल जल्दी। ए यार हम जल्दी आओ। अरे यार तुहार तो यार उड़ा कर आओ कवन मेर तुहार खास। अरे नीचवा कहाँ है खुसर गए हो यार? हमारे से समझाने नहीं जा पाई। अरे तू जाओ यार तू चला जाओ तुहार ना पाई तो नहीं, काम खराब हो। अरे फिर से गए हो वहीं लिए के गए हो, निकल जाओ तू दुकान चला जाओ बहू। लड़कों भेज दे बहुत डॉक्टर क्यों नहीं कुछ ठिकवा? अरे वहीं चला गए हो यार। समझी में ना आओ। लड़कों भेज दे। हाँ जाओ चला जाओ यार, तू तो पकड़ परेशान कर हो। अरे तू तो मठाई दे रहे फिर से काहे उठ जाए हो? खसिया आओ बस चला यहाँ। हंसी आया चला जाओ भाग जाओ चला जाओ पता नहीं कौन मेरा बाबू